अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोबाइल रिपेयरिंग सीखने के लिए हमारा चैनल सुभान अल्लाह मोबाइल ऐप सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए उस्ताद जाहिद हुसैन आरआई की लेटेस्ट वीडियो रिपेयरिंग वीडियो देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों आज मैं आपके लिए मॉडल ले गया हूँ, वो है सोनी एक्सपीरिया सोनी Z3। तो आज जो है हम इस फ़ोन की आपको इस वीडियो में डिसेंबल करने का मुकम्मल जो तरीक़ाकार है वो आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स हमने जो है ऐसे उल्टा फ़ोन को रख लेना है और हमें अभी जो है हमने फ़ोन को तो फ्रेंड्स ये हमने इसे अच्छे से हीट अप कर लिया बैग को। अभी हमने ये लेना है पत्ता 90 वाला। और इसे आराम से जो है हमें इसमें कर लेना है एंटर। तो अभी फ्रेंड्स हमने जो ऐसे इसके जो नीचे दो पेज है हमने इनको ओपन कर लेना है। और ये दूसरे साइड पे पेज है, हमने इसे रिमूव कर लेना है। रिमूव करने के बाद फ्रेंड हमने इसकी जो वाइब्रेट है हमने इसे बाहर निकाल लेना है। और ये एंटीना सिग्नल जो कनेक्टर है हमने इसे रिमूव कर लेना है। ये एंटीना हमने इसका रिमूव कर लिया। उसके बाद अभी जो है हमने इसकी ये स्ट्रिप है जो इसका कनेक्टर है, नीचे जो स्ट्रिप बनी है इसे हमने रिमूव कर लेना है। ये हमने इसका रिंगर और स्ट्रिप को बाहर निकाल लिया। इसका माइक है, हमने इसे ऊपर को पुश करना है और ये एक स्टील का गेट बना हुआ है, इसे हमने बाहर निकाल लेना है। और यहाँ पे इसकी स्ट्रिप अटैच है जो LCD पैनल के साथ लगी हुई है,
हमने इसे निकाल लेना है। और अभी जो है हमने इसकी बैटरी की स्ट्रिप इसे यहाँ से उतार लेना। ये हमारी बैटरी जो है वो बाहर रिमूव हो गई है। और अभी हमने इसका पैनल जो है उसे बाहर निकालना है। तो अभी फ्रेंड्स हमने क्या करना है कि इसकी जो स्लाइड हमने इसे निकाल लेना है। और निकालने के बाद अभी हमने क्या करना है कि इसका जो पैनल है हमने इसे बिल्कुल अच्छे से हीट अप कर लेना है। तो ये हमने इसे जो है बिल्कुल अच्छे से हीट अप कर लिया। तो हीट अप करने के बाद फ्रेंड्स हमने इसे क्या करना है, जस्ट आए नहीं अच्छा ठीक है चलो ठीक हो गया। ठीक है ओके मेहरबानी। ये फ्रेंड हमने इसका पैनल बाहर निकाल लिया।